بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم نستغفر الله ربي من كل ذنب ونتوب اليه میرے بزرگوں بھائیوں آج کا دن میں سمجھتا ہوں کہ میری اپنی زندگی میں میں سمجھتا ہوں کہ سب سے تاریخ اور بڑا ہی عجیب غریب دن ہے اب میں نے آج تک ہزاروں بیانات دیے اور محرم کے موقع پر کہیں پر حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ حضرت حسین کو امام حسین نہیں بولنا چاہیے یہ شیعوں کا عقیدہ ہے اس لیے لفظ امام استعمال کرتے ہوئے گریز کرنا چاہیے اگرچہ وہ دینی اعتبار سے ہمارے لیے امام ہی کا درجہ رکھتے ہیں شیعوں کی مشابہت سے بچنے کے لیے حضرت حسین بن علی بن ابی طالب آپ کہیں اور نام لے صرف حضرت حسین تو کافی ہے. آج ہم ان کی جو دلخراش داستان جو ہم نے اس پچھلی دفعہ سنی تھی آج اسے مکمل کرنا ہے اور میں نے اس کے لیے جو بنیاد بنائی معلومات کے لیے وہ البدایہ و نہایہ جیسی مشہور کتاب بڑی معتبر علامہ ابن کثیر کی جن کا نام تھا عماد الدین اسماعیل بن عمر بن کثیر تو ان کی کتاب سے لیا ہے. میں بتاؤں آپ کو کوئی 250 صفحات پر ان کی معلومات ہیں جس کو میں نے انتہائی مختصر معلومات اہم واقعات کو جمع کرنا چاہا تو میری باریک رائٹنگ میں وہ اس وقت میرے سامنے کتابچے میں 6 صفحات ہیں اور مجھے نہیں لگتا کہ میں اسے آج مکمل کروں تو میں بلا تاخیر اور اپنی طرف سے کوئی لفظ بڑھائے بغیر بس میں وہ آپ کے سامنے رکھتا جاؤں گا تاکہ آپ کے سامنے حالات ایک وقت میں آ جائیں. ہم یہاں پر پہنچے تھے کہ کوفہ والوں نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو بہت سارے خط لکھے. مختلف قبائل سرداروں نے کوفہ کے جو بڑے بڑے زعما اور لیڈر سمجھے جاتے تھے ان لوگوں نے خط لکھے خود لکھے کہ آپ یہاں آئیے, یہاں آپ جب آئیں گے تو یہاں جنود المجندہ آپ کے ساتھ ہوں گے یعنی ایک دم تیار لشکر اور ہمارا یہاں کوئی امیر نہیں ہے اور ہم پر ظلم ہو رہا ہے. تو حضرت نے جو ہے پہلے وہاں کی معلومات کے لیے اپنے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل اور حضرت عقیل جو تھے وہ حضرت علی کے بھائی تھے اور ابو طالب کے فرزند تھے, ان کے لڑکے مسلم جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے چچا زاد بھائی ہوتے ہیں ان کو کوفہ بھیجا تھا کہ پہلے وہاں کے حالات معلوم کرو. ایٹ دا سیم ٹائم مکہ میں انہوں نے اپنے اللاتی بھائی جو حضرت علی کی دوسری زوجہ مطہرہ سے تھے ان کا نام تھا عباس, اس میں غلط فہمی نہ ہو, ایک ہیں عباس بن المطلب جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں, لفظ عباس سے دھوکہ ان کے نام کی طرف نہ ہو جائے, یہ وہ عباس نہیں ہیں. عباس یہ وہ ہیں جو حضرت علی کی دوسری زوجہ مطہرہ سے تھے اور اس کو عام اصطلاحی زبان میں اللاتی کہا جاتا ہے. جو بھائی اور بہن باپ کی طرف سے ہوں جن کا باپ ایک ہو ماں دو ہو تو اس کو کہا جاتا ہے اللاتی, اور اگر ماں ایک ہو اور دو باپ ہوں الگ الگ تو پھر اس کو کہا جاتا ہے اخیافی, الف خا یا الف فا یا, اور جو اللاتی ہے وہ عین سے ہے عین لام الف تا یا. تو ان سے مشورہ لیا, دوسروں سے مشورہ لیا, حضرت عبداللہ بن عمر حضرت عمر کے بیٹے موجود تھے, ان سبوں نے مشورہ دیا کہ تم کوفہ مت جاؤ. اس سے پہلے بھی کوفہ کے لوگوں نے حضرت علی کے ساتھ دھوکہ کیا تھا, حضرت حسن کے ساتھ دھوکہ تھا, اور دوسرے یہ بھی کہ حالات اچھے نہیں ہیں اور یزید کی خلافت کو سب نے مان لیا ہے, اگر آپ کھڑے ہو جاؤ گے تو ایک فتنہ ہوگا اور جس میں جیتنے کی امید کم ہے کیونکہ لوگ جو ہے دنیا دار ہو چکے ہیں اب دینداری کی طرف ایسے نہیں آئیں گے. لیکن حضرت حسین کو کوفہ کے خطوط کی وجہ سے لوگوں کے بے حد اصرار اور کئی سو خطوط آئے تھے, کئی سو کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ دو بڑے بڑے تھیلے جو ہے وہ ان کے خطوط سے بھرے ہوئے تھے, دو بڑے بڑے تھیلے تصور کیجئے. تو وہ جو ہے اس کی وجہ سے انہوں نے پہلے احتیاط کے لیے حضرت مسلم بن عقیل کو کوفہ بھیجا. ان کے جو اللاتی بھائی تھے حضرت عباس انہوں نے یہ بھی مشورہ دیا تھا کہ اگر آپ جانا ہی چاہتے ہیں تو اپنے ساتھ اپنے تمام بیٹوں کو اور رشتے قریبی رشتے داروں کو اور اپنی بیوی بچوں کو ساتھ لے کر مت جائیے. لیکن وہ سچویشن ایسی تھی کہ اس کا ڈر تھا کہ اگر وہ اکیلے چلے جائیں
तो मक्का मदीना में रहने वाले रिश्तेदारों पर कोई आफत ना टूटे मौजूदा हुकूमत की तरफ से, तो इसलिए वो साथ ले जाने पर भी मजबूर थे। और मेरे भाइयों पूरा वाकया सुनिए तो तकदीर पर ईमान बहुत पक्का हो जाता है। और वो जो बात है कि तकदीर खैर ही व शर ही, तकदीर अच्छी हो तो ईमान लाना है और बुरी हो तो ईमान लाना है, यानी एक तकदीर में बात लिखी थी जिसको पूरा होना था और वो इतनी भयानक शक्ल में हुई है ना कि आज जो भयानक शक्ल इंडिया के मुसलमानों की है ना, ये उसी तरह की शक्ल बनी है कि एक अकेले तने तना शख्स को, और शख्स भी वो जो हजरत फातिमा का बेटा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डायरेक्ट नवासा है, जिसके इल्म फजल की कोई इंतहा नहीं है और जिसकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। अगर उसके साथ बुरे से बुरा सलूक उम्मत करना चाहती तो यह करती कि खलीफा ना बनाती, बात खत्म। लेकिन कूफा वालों की धोखेबाजी और फिर जो लोग मक्का मदीना में थे उनमें से बहुत सारे लोग जो है अमानतदारी से समझते थे कि हजरत हसन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हु हजरत हुसैन के बड़े भाई की खिलाफत के बाद अगर कोई मुस्तहिक है तो हजरत मुआविया चले गए। अब हजरत मुआविया के बाद उम्मत मुस्लिमा में हजरत हुसैन से बढ़कर वाकईतन कोई मुस्तहिक नहीं था, मगर जब दीनदारी ना तो क्या किया जाए। तो बहरहाल क्या हुआ कि हजरत हुसैन फिर कूफा जाने लगे और मक्का वहाँ वहाँ के करीबी जगह पर पहुंचे। एक बात को इसको याद रखिए कि यजीद ने कूफे के मुख्तलिफ गवर्नरों को बदल कर आखिर में अब उबैदुल्ला बिन जियाद नाम के आदमी को, जो बड़ा ही खबीस फितरत का था, बहुत यानी उसकी खबासत की वजह से उसको वहाँ मुकर्रर किया गया और उसको बार बार यजीद ने ये धमकी भी दी थी, नसीहत भी की थी कि अगर हजरत हुसैन तुम्हारे हाथ लग जाए जब तक बैत ना करें उनको मत छोड़ना, जाने नहीं देना इधर उधर। और उसने यजीद की खुशनुदी के लिए वो सारे तमाशे किए जिसको जबान से कहना मुश्किल है। तो ये जो कूफ था इब्न ज़ियाद, जब उसको पता चला कि पहली तो बात ये थी कि हजरत मुस्लिम बिन अकील वहाँ कूफे में गए, उनके साथ बड़ी बदसलूकी हुई, लोगों ने साथ छोड़ दिया और छुपते छुपाते फिर रहे थे, फिर वो पकड़े गए, उसके बाद उनको मारा पीटा गया, लहूलुहान किया गया, इब्न ज़ियाद के सामने लाया गया और उन्होंने उसको अजीब लान तान किया। उन्होंने हजरत मुस्लिम बिन अकील से ये कहा कि हुसैन और उनके बाप पर लानत भेजो, यानी उस खबीस को यह भी नहीं समझ आया कि हजरत हुसैन तो नवासे हैं मगर हजरत अली तो उन पर भी लान तान के लिए क्या। उनको गुस्सा आया, उन्होंने इब्ने ज़ियाद और उसके बाप और दादा पे लान तान की। तब उसने जो है तो मुख्तलिफ तकरार भी तारीख में सारे अल्फाज लिखे हैं और फिर हुक्म दिया कि इनको उस जिस महल में वो रहता था उस महल की छत के ऊपर ले आकर छत से नीचे फेंक दें, और वैसे ही हुआ और बेचारे शहीद हो गए। मगर ये खबर हजरत हुसैन को वक्त पर नहीं मिल सकी, हालांकि उन्होंने मरने से पहले अपने एक रिश्तेदार को वसीयत की थी कि तुम ये खबर पहुंचा देना कि तुम आप कूफा हरगिज मत आओ, यहाँ का माहौल बदल चुका है। बहरहाल क्या हुआ कि इब्न ज़ियाद को जब मालूम हो गया कि हजरत हुसैन जो है कूफा की तरफ आ रहे हैं, तो उसने एक शख्स को जिनका नाम था अलहर बिन यजीद या अलहर बिन यजीद, दोनों पढ़ा गया है, उनको 1000 फौजियों के साथ में उस तरफ भेजा। शुरू में हजरत अलहर या हर बिन यजीद यजीद के साथियों में से थे, यानी उनकी तरफ से थे, और हजरत हुसैन को पकड़ने बंद करने उनसे बैत जबरदस्ती लेने के इसलिए गए थे 1000 फौजियों के साथ। दोनों फौजें एक जगह पहुंच गई एक दूसरे के सामने। ये उस वक्त की बात है जब हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु मक्का मुकरमा से चलकर मक्का और इराक के दरमियान एक जगह थी जिसका नाम था सरफ, सीन रा फा, और सुबह के वक्त वहां पहुंच गए थे। तो जब हर बिन यजीद की फौज भी वहां पहुंच गई, दोनों फौजें आमने सामने खड़ी हुई, दोपहर के वक्त हजरत हुसैन ने हज्जाज बिन मसरूक जौफी को अपनी तरफ से हर बिन ज़ियाद और उसकी फौजों की तरफ भेजा कि हजरत हुसैन उनसे बात करना चाहते हैं। थोड़ी देर के बाद कपड़े पहनकर और चप्पल पहनकर हजरत आए और हर बिन यजीद की फौजों के सामने तकरीर की और कूफाने की वजह बताई कि यहाँ के बेशुमार लोगों ने उन्हें खुदों लिखे हैं, आओ हम तुम्हारे साथ हैं, और इस वक्त इनका कोई इमाम अमीर नहीं है, हम जो है बैत करेंगे और आपके साथ गैरों से लड़ेंगे। लेकिन गुफ्तगू होती रही, उसका कोई नतीजा नहीं निकला, बहुत सारी बातें हैं उसमें। जोहर का वक्त हो गया, हजरत हुसैन ने हर बिन यजीद से पूछा भी जोहर की नमाज है,
क्या तुम अपने गुरु को अपनी नमाज पढ़ाओगे, मैं अपने गुरु को अपनी नमाज पढ़ा दूं? उसने कहा नहीं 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 नमाज तो आप पढ़ाएंगे, हम सब आपके पीछे पढ़ेंगे। तो फिर यह हुआ कि हजरत हुसैन ने नमाज पढ़ाई आपके पीछे, आपके जो लोग साथ में थे आपके साथ, जो है टोटल जो है 72 अफराद थे, छोटे बड़े सबको मिलाकर, तो उनके साथ में उन्होंने और उन 1000 फौजियों ने जो हजरत हुसैन को रोकने के लिए आते, सबने जोर की नमाज पढ़ी। फिर आप खैमा वापिस आ गए, उसके बाद फिर असर की नमाज पढ़ी, फिर खुतबा दिया और सबको दावत दी कि देखो तुम जानते हो मैं कौन हूँ, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डायरेक्ट नवासा हूँ और मैं ये कह रहा हूँ कि मैं अपने तौर पर नहीं आया, मुझे बुलाया गया था। अब अगर तुम लोगों को पसंद नहीं है तो मुझे वापस जाने दो। हर बिन यजीद ने सब सुन के कहा कि ये सारे खुतूत जो आप हमको दिखा रहे हैं, जो कई सौ थे, हमने नहीं लिखा है। किसने लिखा है? हजरत ने उनके सामने सारे खुतूत डाल दिए। उसने कहा हमने ये सब नहीं लिखा है। उसके बाद में उसने कहा देखिए बस हमें यह हुक्म है कि आप मिल जाए तो आपको लेकर उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के सामने लेकर आ जाएं, हमारा काम ख़त्म। हजरत ने उनके सामने दो तीन बातें रखी। एक ये रखी कि या तो मुझे मक्का वापस चले जाने दो, अगर इसके लिए तैयार नहीं हो तो मैं मक्के के अलावा किसी भी और जगह चला जाऊँगा, अगर इसके लिए भी तैयार नहीं हो तो मुझे यजीद के पास जाने दो या यजीद के पास लेकर चलो और वहाँ हम दोनों में जो भी तय होगा वह तय होगा। उसने एक ही बात कही, मुझे मेरे गवर्नर ने उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने सिर्फ ये कहा है कि हर हाल में आपको जो है तो क्या करना है, इनको पकड़ कर लाना है, या तो वो इताअत करेंगे या हमारे पास लेकर आओ। तो उसने कहा हम आपके जो ऐसे नहीं छोड़ सकते। फिर ये हुआ कि हजरत हुसैन ने फिर भी अपने साथियों औरतों से कहा चलो यहाँ से निकलते हैं, लेकिन फौज ने उनको जाने से रोक दिया। फिर इस बात पर वो राजी हुआ कि हजरत हुसैन जो है कूफा भी ना जाएं, मदीना भी ना जाएं, और हर बिन यजीद नर्म तबीयत आदमी थे और वो किसी हाल में हजरत हुसैन को तकलीफ नहीं देना चाहते थे। तो उन्होंने कहा कि ऐसा कीजिए मदीना भी मत जाइए, कूफा भी मत जाइए, मैं उबैदुल्लाह को लिखकर भेजता हूँ कि भाई ये सूरत हाल है, अब मैं क्या करूँ। तो हजरत उन्होंने कहा कि ठीक है, लेकिन जब उसने यजीद को लिखा तो उसने मशवरा दिया कि लड़ाई ना करें वरना हलाक हो जाएंगे। हजरत नहीं, ये मशवरा हजरत हर बिन यजीद ने हजरत हुसैन को मशवरा दिया कि देखिए आप लड़ाई बिल्कुल मत कीजिए वरना आपकी ताकत कम है, असलाह कम है, अफराद कम है, आप हार जाएंगे। हजरत हुसैन ने जवाब दिया मुझे मौत की परवाह नहीं है। इसी हालत में यह हुआ कि उस वक्त 4 अफराद कूफा शहर से हजरत हुसैन के पास पहुंचे और ये बताया कि कूफा के जितने जिम्मेदार लोग हैं उनको खूब रिश्वत दी गई है और यजीद के लिए हिमायत हासिल कर ली गई है, वो लोग अब आपके खिलाफ हैं। आपने पूछा मेरे नुमाइंदे हजरत मुस्लिम बिन अकील के बारे में कुछ पता है? तब उन्होंने कैस बिन मुसहर अल सैदावी नाम के आदमी ने जवाब दिया कि हाँ, उसे हुसैन बिन नबी नाम का आदमी लेकर उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के पास आया तो उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने उनसे मुतालबा किया कि वह आप और आपके वालिद पर लानत भेजे। उन्होंने आप और आपके वालिद के लिए तो दुआएं मांगी और इब्ने ज़ियाद उसके बाप पर लानत भेजी और लोगों को आपकी मदद करने की दावत दी। उसने हुक्म दिया महल को ऊपरी हिस्से में ले जाओ, इनको ले आकर फेंक दो। वही हुआ और वो शहीद हो गए। इस पर हजरत हुसैन रो पड़े और आयत पढ़ी फमीन मन कदा नहबह वमीन मयंतज़िर। ये आयत नाजिल हुई है सहाबा के बारे में, जंग अहज़ाब के बारे में, कि बहुत से मुसलमान वो हैं कि जिन्होंने अल्लाह के रास्ते में जान दे दी है और जो जिंदा हैं वो अल्लाह के रास्ते में शहीद होने का इंतजार कर रहे हैं। बहरहाल हिरमान बिन अदी ने जो एक और शख्स थे उन्होंने हजरत हुसैन को नसीहत की कि वो जो है ना जाएं तो बेहतर है, और उन्होंने ये भी कहा कि देखिए इस वक्त हर बिन यजीद 1000 अफराद को लेकर आया है, सिर्फ यही तादाद आपको ख़त्म करने के लिए काफ़ी है, और अगर आप कूफा जाएंगे तो वहाँ तो हज़ारों का लश्कर है तमाम मसले के साथ जो आपका इंतज़ार कर रहा है, इसलिए आप किसी तीसरी जगह चले जाइए। कि वहाँ पर उसने कहा कि मेरे पास 10,000 ऐसे जंगजू साथी हैं कि आप किसी तीसरी जगह चले जाइए, मैं उन 10,000 को लेकर आता हूँ और फिर देखता हूँ कि आपको कौन हाथ भी लगाता है। हजरत हुसैन ने उनका शुक्रिया अदा किया और कूफा जाने से इनकार कर दिया। जब रात हो गई, रात में हजरत जो है फिर कूफा की तरफ चल पड़े। सो रहे थे तो हजरत ने ख्वाब में देखा और जागते ही जो है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ा और फरमाया मैंने ख्वाब में ये देखा कि एक घोड़ा घोड़े पर सवार है और वो कह रहा है कि ये देखो लोग एक तरह सफर में जा रहे हैं जबकि वो ही नहीं जान रहे हैं कि उनके पीछे उनकी मौतें भी जा रही हैं। तो उन्होंने हजरत हुसैन ने फरमाया कि मैं समझ गया हम सब की तरफ इशारा है
और हम लोग फिर भी बढ़ेंगे, अल्लाह को यही मंजूर होगा। नैनवा नाम की एक जगह थी, वहां पहुंचे तो कूफे से शख्स आकर मिला। उसने हर दिन यजीद को सलाम किया मगर हजरत हुसैन को सलाम भी नहीं किया। उस वो खत था इब्न ज़ियाद का, उसमें लिखा था कि वो हजरत हुसैन को इराक में ऐसी तरफ जाने पर मजबूर कर दे जहाँ कोई आबादी भी ना हो और कोई किला भी ना हो। देखिए इब्न ज़ियाद की बदमाशी, वो अपने अपने सिपह सालार को क्या हुक्म दे रहा है, अपने फौजी कमांडर को, हजरत हुसैन को इस तरह ढकेलो, चलने दो चलने दो कि वो इराक की तरफ एक ऐसी जगह पर आ जाए जहाँ चटियल मैदान हो, कोई आबादी ना हो कि कोई इनकी मदद को आ जाए और कोई किला भी ना हो जाए बच सके। और फिर उसने कहा कि मैं और मजीद फौजें भेज दूंगा। ये बात हो रही है 2 मुहर्रम की और जुमेरात का दिन था। फिर दूसरे दिन इसने क्या किया कि उसने उमर बिन साद बिन अबी वक्कास, जो हजरत इबन साद बिन अबी वक्कास मशहूर सहाबी हैं, उनके बेटे हैं ये। आप सोचिए कि जो लोग यजीद के नाम से और उबैदुल्लाह इबन ज़ियाद के नाम से हजरत हुसैन से लड़ने के लिए पहुंच गए थे वो सहाबा की औलाद थे, और उन्होंने रिश्वत तो नहीं ली थी लेकिन उनके दिमाग में सिर्फ एक बात थी कि अमीर का ऐलान हो चुका है, अब जो शख्स भी इसके खिलाफ वर्जी करेगा वो बागी है और बागी को ख़त्म करना चाहिए। वो इस बात को भी तमीज़ नहीं कर सके कि ये मामूली बागी नहीं है, ये हजरत हुसैन है, और उनको इससे बजाय कि वो खुद अपने हाथ में फैसला दे, अगर वो सही सलामत जो है हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को और आपके साथियों को यजीद के पास पहुँचा देते, दोनों आपस में जो भी तय करते, मगर ऐसा नहीं हुआ, ये खुद ही जो है अपने फैसले करने के लिए बैठ गए। तो उसने इबन ज़ियाद ने दूसरे दिन यानी 3 मुहर्रम को उमर बिन साद बिन अबी वक्कास को 4,000 फौजें देकर भेजा, और जब वो जा रहा था उसके तमाम रिश्तेदारों ने उसको हजरत हुसैन से जंग से मना किया और कहा कि देखो अपनी आखिरत बर्बाद मत करो, क्या तुम नबी के नवासे को कत्ल करके और साथ में सारे अहले बैत के अफराद हैं, यानी सोचिए कि 72 अफराद जो हजरत हुसैन के साथ थे उसमें 17 अफराद मर्द, सिर्फ मर्द, वो अहले बैत में से थे, बाद हजरत फातिमा की औलाद में से थे, बाद हजरत अली की दूसरी औलाद में से थे, और बाद एक दूसरे के चचा जात भाई और मुमेर जात भाई और मुख्तरी थे, मगर सब के सब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डायरेक्ट रिश्ता रखते थे, काबिल एहतराम थे। उसके बाद हजरत अली की बेटी हजरत जैनब साथ में थी और छोटे छोटे बच्चे तक थे साथ में, मगर शैतान ने ऐसा लोगों को उकसाया वो ये सारी बातें भूल गए, और चूंकि उन्हें पैसा बारिश की तरह मिल रहा था उनकी, और हर एक को ये पड़ा था कि मैं ये काम करके दिखाऊंगा तो यजीद के पास मेरा दर्जा बढ़ेगा, वो सब जो है तो शैतान के कहने में आकर उन्होंने बहुत बुरा सलूक अहले बैत के साथ किया है। ऐसा सलूक मेरे भाइयों के रातों में नींद नहीं आती है और दिन भर एक अजीब कैफियत ताजी रहती है मुझ पर कि अल्लाह क्या वाकई ऐसा हो गया। और कुछ बातें और हैं, अगर मौका मिला तो अर्ज़ करूँगा। तो इस पर जो है तो उसने उमर, जब इब्न ज़ियाद को मालूम हुआ कि उमर बिन साद को इस तरह से उसके ख़ानदान के लोग कह रहे हैं कि अपनी आखिरत बर्बाद ना करो, उसने उमर बिन साद को धमकी दे दी, अगर तुम नहीं गए मैं तुम्हें या तो कत्ल कर दूंगा या तुमको गवर्नरी से हटा दूंगा। अब सब इंसान है, ये मत भूलिए कि सब लोग इंसान हैं। बहरहाल वो फिर वहाँ उमर बिन साद जिस जगह तक हजरत हुसैन पहुंचे थे वहाँ वो पहुंच गया। उसने वहां जाकर पूछा आप यहाँ क्यों आए हो? आपने फरमाया कूफा के लोगों ने बुलाया था, अब अगर वो साथ नहीं देना चाहते तो मैं मक्का लौट जाऊंगा। उमर बिन साद ने उबैदुल्ला बिन ज़ियाद को हजरत हुसैन का मशवरा पहुंचा दिया कि वो ये कह रहे हैं, उसने हुक्म दिया नहीं उनको वहां से हिलना ना दिया जाए। और फिर उस बदबख्त ने हजरत हुसैन और उनकी सारी सात तमाम साथियों पर कहा इनके ऊपर पानी हराम कर दो, पानी ना पहुंचे, जैसे मजलूम खलीफा हजरत उस्मान बिन अफ्फान जिन्होंने यहूदी से उसका कुआं खरीद कर मुसलमानों को फ्री ऑफ चार्ज जो है पूरा पानी सप्लाई कर दिया था, और उन्हीं पर फिर बागियों ने हजरत उस्मान के ज़माने में उनको पानी नहीं दिया और 3 दिन तक वो प्यासे रहे, उसके बाद उनको शहीद किया। तो इस बदबख्त ने इब्न ज़ियाद ने उमर बिन साद से कहा इनको पानी मत दो, इन तक पानी ना पहुंचे, यहाँ तक कि वो यजीद के लिए बैत कर दें। इसके बाद फिर भी उबैदुल्ला बिन ज़ियाद को इत्मीनान नहीं हुआ और वो यही समझा कि ये लोग अहले बैत को सामने देख कर शायद कहीं हुकूमत के खिलाफ ना हो जाए। तो उसने फिर एक दूसरे शख्स को भेजा, उसका नाम था शमर बिन ज़िलजौशन। शमर बिन ज़िलजौशन, ये जो ज़िलजौशन थे
कहते हैं ये इनकी कुनियत थी शमर के बाप, उनके वालिद, उनका नाम था असल शुराहबील, और ये बड़े अच्छे साहबी थे, मुखलिस साहबी थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से लेकर बाद तक। मगर जो उनका बेटा था वो दुनिया परस्त बन गया, और उबैदुल्ला बिन जियाद को दरअसल शमर बिन जिल जौशद ने ही हज़रत हुसैन के खिलाफ बार बार उकसाया। बहुत मुमकिन था कि इब्ने जियाद हज़रत हुसैन की किसी बात को मान लेता। ये बदबख्त बीच में पढ़ पढ़ के बोला, नहीं इनके लिए दो ही हल रखो, या ये कत्ल हो जाए या बैत करें। तो इसने उबैदुल्ला बिन जियाद ने, चूंकि ये सख्त तबीयत आदमी था इंतहाई, उसको भेजा, उससे कहा कि हजरत हुसैन को और उनकी जमात को यजीद की बैत पर मजबूर करो, वरना उमर बिन साद से बोलो वो उनसे जंग करे। अगर तुमको लगा कि उमर बिन साद भी कोताही कर रहा है ना, उसको भी मार डालो। ये बात हो रही है जुमेरात 9 मुहर्रम की। 2 से लेके 9 मुहर्रम तक ये सारी तब्दीलियां आती रहीं, मगर बात आगे नहीं बढ़ी। हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु बार बार लोगों के सामने सारी बातें कहते रहे और कुछ नहीं, तो उन्होंने कहा कि भाई मेरी 3 बातों में से एक बात मान लो। लेकिन उबैदुल्ला बिन जियाद ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु के किसी मशवरे को यजीद तक पहुंचने नहीं दिया। ये बात सही है, एक बात भी वहां तक नहीं पहुंची, वो खुद ही सारे फैसले करता रहा, और आके एक ही बात रुकी हुई थी कि इनको मत छोड़ो, या तो बैत होनी है या जंग होगी, सबको मार डालना है, ये जो भी हो। तो उसने ये कह दिया कि नहीं, कुछ भी हो जाए इनको जो है तो जाने नहीं देना है। 9 मुहर्रम को क्या हुआ, वहां शमर बिन जौलजौशन ने, उसने क्या किया, हजरत हुसैन की ताकत को और जो अफराद साथ में आए हैं उनको तोड़ने के लिए हजरत हुसैन के जो रिश्तेदार साथ में थे उन सबको बुलाया। उसमें उनके अखियाफी भाई हजरत अब्बास, अब्दुल्ला, जाफर, उस्मान, ये सब जो है हजरत अली के बहुत करीबी रिश्तेदार थे, तो इन सब से कहा कि देखो तुम लोग यहाँ से चले जाओ, मैं तुम सबको माफ कर दूंगा। उन्होंने कहा कि हाँ, अगर तुम इसके साथ साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे यानी नवासे हजरत हुसैन वगैरह को भी माफ करते हो तो हम भी जाने वापिस जाने के लिए तैयार हैं, और अगर तुम नहीं माफ करते हो, हमको तुम्हारी अमान नहीं चाहिए, जो भी होगा हम हजरत हुसैन का साथ नहीं छोड़ेंगे, चाहे इस बारे में हम कत्ल कर दिए जाए। इसके बाद उमर बिन साद ने फौज को हुक्म दिया आगे बढ़ो। उस वक्त हजरत हुसैन खैमे के पास बैठे हुए थे और उनकी आंख लग गई। उनकी बहन ने जब खैमे से करीब शोर सुना तो उनको जगा दिया। हजरत हुसैन ने फरमाया, मैंने ख्वाब में देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि तुम मेरे पास आ रहे हो। क्या मतलब है इसका, यानी साफ बात है कि हजरत हुसैन शहीद होने वाले हैं। हजरत जैनब ने जब अपने भाई से बात सुनी तो अपने चेहरे पर को पीटना शुरू किया, तो उन्होंने कहा कि मेरी बहन बिल्कुल न रो, अल्लाह तुम पर रहम करे। और फिर अपने अखियाफी भाई हजरत अब्बास बिन अली को बुलाया और उनसे कहा कि देखो इनको लेकर जाओ, और खैमे में अपनी बहन को बिठाया और उनसे कहा कि देखो मेरी बहन, अगर मैं शहीद हो गया तो तुम ये सब नौहा रोना पीटना नहीं करोगी, ताकि वो दुश्मन हंसे। फिर उन्होंने हजरत अब्बास को, अपने अखियाफी भाई को फिर भेजा शमर बिन जिल जौशन के पास, और उन्होंने कहा भाई तुम क्या चाहते हो। उसने कहा देखो हमको हुक्म दिया गया है, या तो यजीद की बैत करो वरना जंग होगी। हजरत अब्बास ने उनसे कहा कि आप यहाँ रुक जाओ, मैं आपका ये मैसेज जो है फिर हमारे शेख हजरत हुसैन को पहुंचाता हूँ। तो फिर बहस तकरार के बाद क्या हुआ कि उमर बिन साद की फौज वहीं पर रुक गई, और ये तय हुआ कि मुहर्रम की शाम लड़ाई नहीं होगी, मुहर्रम की शाम लड़ाई नहीं होगी, और सुबह का इंतजार किया जाएगा। उस रात हजरत हुसैन ने अपने तमाम साथियों को जमा किया और खुतबा दिया और फरमाया कि देखो अभी रात का वक्त है। आप सोचिए कि उस वक्त ना लाइट थी, ना जो है कोई छोटी बड़ी रोशनी का इंतजाम था, रात हो जाती थी तो कोई किसी को जल्दी नजर नहीं आता था। हजरत हुसैन ने अपने तमाम साथियों को ये कहा कि देखो इस अभी रात है, पता भी नहीं चलेगा कि कौन रहा और कौन चला गया। जो शख्स भी तुम में से जाना चाहता है, मेरी तरफ से इजाजत है कि आप लोग सब चले जाएं। वो लोग मुझे मारना चाहते हैं, मुझे अकेले को मार देंगे तो मामला ठंडा हो जाएगा, तुम लोग मत रुको। सब ने कहा नहीं, आपके पास जिंदा रहकर हमें जिंदगी नहीं चाहिए, और कोई भी जाने पर राजी नहीं हुआ। हजरत सईद बिन अब्दुल्ला अल जुआफी उन्होंने कहा, बखुदा हम आपको अकेला नहीं छोड़ सकते, हम तो अल्लाह को ये दिखाना चाहते हैं कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैर मौजूदगी में, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अब जिंदा हमारे जमा नहीं है, तो हम अल्लाह को ये बताना चाहते हैं कि हमने आखिरी हद तक आपकी हिफाजत की, और अगर मुझे ये मालूम हो जाए, जरा अल्फाज सुनिए, अगर मुझे ये मालूम हो जाए
कि आप और आपके घर वालों की हिफाजत के लिए अल्लाह ताला मुझे 100 दफे जिंदा करेगा, मैं 1000 दफे मुझे जिंदा करेगा, मैं 1000 दफे आप लोगों के लिए कत्ल हो जाऊंगा ना, ये मुझे मंजूर है। और दूसरा हजरत ने भी कमोबेश यही बात कही। रात भर हजरत हुसैन और तमाम साथी और मर्द और औरतें दुआओं और असकार में लगे रहे, और हजरत हुसैन रजी अल्लाह ने फिर अपनी बहन को दिलासा दिया। हजरत हुसैन के साथ उस वक्त जो लोग थे उनमें से 32 ऐसे थे कि जिनके पास घोड़ा था। उस जमाने में घोड़े पर होना भी एक हथियार होता था, क्योंकि अगर आप घोड़े पर हैं और कोई शख्स आपको तलवार मारेगा या नेजा मारना चाहेगा तो आप पर नहीं लगेगा, घोड़े पर लगेगा। और घोड़े पर होने की वजह से आपको इधर उधर हिलना आसान होगा, बचना भी आसान होगा और मारना भी आसान होगा। तो 32 तो सिर्फ घोड़े पर थे, और 40 जो अफराद साथ में थे वो जो है उनके पास घोड़ा भी नहीं था, वो सिर्फ जमीन पर थे, उसको बोलते प्यादा, और बाकी औरतें और बच्चे थे। अब ये भी सवाल था कि भाई जब लड़ाई शुरू होगी तो खैमों में जो औरतें बच्चे बैठे हैं तो ये कहीं इतनी सी मामूली सी अफराद जब 4000 फौज का मुकाबला करेगी, वहाँ टोटल 5000 जमा हो चुके हैं, हर बिन यजीद के साथ आए हुए 1000 और बाद में उमर बिन साद के साथ के 4000, 5000 अफराद 72 लोगों को कत्ल करने के लिए आए हैं। तो ऐसा ना हो कि इसमें खुदा न खासा कोई जो है तो कोई तादाद अगर औरतों की तरह चली गई, उनके साथ बदसलूकी किया, उन्हें मार डाला। तो उधर हजरत हुसैन ने उसी रात यानी 9 मुहर्रम की रात को अपने साथियों से कहा कि जहाँ पर खैमे हैं उसके अतराफ में इर्द गिर्द में खंदक खोद दो, और उसमें क्या किया कि उसके अंदर घास फूस लकड़ी वगैरह फुल भर दी, और फिर उसमें आग लगा दी गई ताकि वहाँ दुश्मनों की तरफ से कोई हमला न कर सके। इसने हजरत हुसैन उसके बाद खैमे में तशरीफ ले गए, गुस्ल फरमाया। ये कब की बात हो रही है? 9 मुहर्रम की रात की बात हो रही है। और हर किताब में लिखा हुआ है, यहाँ तक कि शियों की किताब में लिखा है कि हजरत हुसैन ने गुस्ल फरमाया। प्यास की जो सारी दास्तानें पानी के ना होने और उसके अजीब अजीब किस्से शिया हजरत जो बताते हैं, तो ये अजीब गरीब बात नहीं है कि अगर पानी पीने के लिए ना हो, मामूली मुसलमान को भी यह मसला मालूम है कि अगर गुस्ल फर्ज भी हो जाए तो गुस्ल नहीं करना है, तैमुम करना है और पानी पीने के लिए इस्तेमाल करना है। यहाँ तो 72 अफराद हैं जिनमें औरतें भी हैं, जिनमें मासूम बच्चे भी हैं, 1.5 साल के बच्चे हैं। तो अगर पानी नहीं था तो हजरत हुसैन ने 9 मुहर्रम की रात को गुस्ल कैसे किया? तो इससे मालूम होता है कि इस मकाम पर, करबला के मकाम तक पहुँचने पर, इससे पहले जो है वहाँ पानी की जो भी कमी हुई थी लेकिन बात को नहीं हुई। और बस अभी ने तस्करा, करबला जो है वो 2 अल्फाज से मिलकर बना है। एक है कर्ब, कर्ब कहते हैं किसी भी जानी मुसीबत को, तकलीफ को, और बला यानी आजमाइश, मुसीबत। तो कर्ब व बला वो जगह का ही नाम ऐसा था। उस जगह का नाम ऐसा क्यों था, मैंने बहुत कोशिश की कि किताबों में उसकी वजह मिल जाए क्यों नाम रखा गया था, लेकिन नहीं मिली। कोशिश करूंगा फिर भी, अगर बाद में मालूम हो जाए तो बताऊंगा। लेकिन कसरत इस्तेमाल से वो कर्ब व बला की जगह वाव निकल गया, बा को लाम से जुड़ा दिया गया, उसका नाम ही पड़ गया करबला, जो अब तक वैसे ही चल रहा है। तो हजरत हुसैन जो है खैमे में तशरीफ ले गए, ये बात हो रही है 10 ज़िलहिज्जा की सुबह की, और गुस्ल फरमाया, खुशबू लगाई, उसके बाद घोड़े पर सवार हुए, कुरान हाथ में लिया, अपने सामने रखा और दुश्मन के सामने जा खड़े हुए और दुआ करने लगे, اللهم انت ثقتي في كل كرب, اے اللہ تو ہی میرے لیے ایک میرا تجھ پر ہی اعتماد ہے ہر تکلیف میں, اور رجائی فی کل شدہ, اور تو ہی جو ہے میری امید ہے ہر اتنی سختی اور تنگی کے وقت میں. اور بہت ساری آپ نے دعائیں مانگی. اس کے بعد پھر دشمنوں کے فوج سے کہا کہ اے لوگوں میری ایک بات سنو. سب لوگ خاموش ہو گئے. فرمایا لوگوں میری بات مان لو گے تو تم لوگ سکون سے رہو گے, اور نہ سنو گے تو. اس کے بعد قرآن کی آیت پڑھی, فاجمعوا فاجمعوا امركم وشركاءكم ثم لا يكن امركم عليكم غمه ثم مقضوا الي ولا تنظرون. یہ کہا کہ پھر تم سب اپنے سارے معاملے کو اکٹھا کر لو, یعنی آخری فیصلہ کر لو کہ کیا چاہتے ہو, میرا خونی بہانا چاہتے ہو, اپنے تمام جو بھی تمہارے پارٹنر سے شریک ہیں ان کو بھی ساتھ میں لے لو, اور اس کے بعد میں تمہاری جو بات ہو, لا يكن امركم عليكم غمه, ایسا نہ ہو کہ بعد میں یہ بولو ارے ہم سمجھے نہیں تھے, अरे हमारी गलत फहमी हो गई थी, हमें ऐसा हो गया था,
यानी अगर तुम मुझे मानना चाहते हो तो सोच समझ लो कि तुम नबी के नवासे को और आले बैत नबी के खानदान के मर्दों को औरतों को कत्ल करना चाहते हो, ताकि तुम पर फिर अल्लाह की हुज्जत पूरी हो जाए कि तुमने जो गलत कदम उठाया इतना वहशियाना सलूक ये तुमने जानबूझकर किया। उसके बाद फिर आयत पढ़ी, इन्ना वली अल्लाह लदी नज़ल किताब वहु यतवल्ला सालिहीन, मेरा जो हाकिम दोस्त है वो तो अल्लाह ही है जिसने कुरान को नाजिल किया है और वो नेक लोगों की हिफाजत करता है। ये सब आपने जब से फरमाया तो खेमों में से औरतों ने रोना धोना शुरू कर दिया। आपने फिर अपने अल्लाती भाई हजरत अब्बास को भेजा और उनकी बात भी उनको याद है कि अगर मैं साथ जा रहा था अपने बच्चों औरतों को लेकर तो इन्होंने कहा था कि लेकर मत जाओ, अब ये इस मुसीबत में औरतों की हालत ही है। फिर उनको इशारा किया कि जाओ औरतों को खामोश करो। उसके बाद फिर ये फरमाया कि ये बताओ क्या मैं नबी का नवासा नहीं हूँ, क्या हजरत अली मेरे वाली नहीं है, क्या हजरत जाफर जुलजना हैं मेरे सगे चचा नहीं है, क्या हजरत हमजा सैयदुश्शुहदा मेरे वालिद के चचा नहीं है। और फिर उसके बाद में मुख्तलिफ सारे रिश्तों का वास्ता दिया, ये भी कहा कि ये बताओ क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया मेरे और मेरे भाई हजरत हसन के बारे में कि अल हसन व हुसैन सईदा शबाब अहल जन्ना, जन्नत के जन्नत में हजरत हसन और हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हुमा ये जन्नत में जाने वाले नौजवानों के सरदार होंगे, अगर ये सब सच है तो मान लो। बखुदा हजरत हुसैन ने फरमाया मैंने कभी जानबूझकर झूठ नहीं बोला, और अगर यकीन नहीं आता तो जाओ सहाबा से पूछो। आप सोचिए उस वक्त उस फौज में हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला, अबू सईद और सुहैल बिन साद, जैद बिन अरकम, अनस बिन मालिक और मुख्तलिफ सहाबा या उनकी औलाद मौजूद थी, और उन्होंने कहा कि भाई तुम्हें आखिर हो क्या गया है, क्या ये सारी बातें तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं है कि मेरा खून ना बहाओ। ये सारी बातें उन्होंने कही तो इसके ऊपर शमर बिन जिल जौशन ने एक बड़ी बेहुदा बात कही। क्या बात कही? कुरान मजीद में है अमीनन्ना सीमा याबुदुल्लाह अला हर्फ, बाज़ लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल इस अल्लाह की इबादत करते हैं तो एक किनारे पर खड़े होकर, अला हर्फ का, अला हर्फ यानी किनारे पर, किनारे पर खड़े होने का मतलब क्या होता है कि आगे कुरान ने आगे खुद कहा है कि अगर उनको खैर मिला तो अल्लाह का नाम लेते हैं, अगर सामने परेशानी आने लगी इनकलाब अला वजी तो फौरन पलट जाते हैं। उसने ये ताना दिया कि देखो ये जो हजरत हुसैन इस वक्त इतनी दीन की बातें और सारी रिश्तेदारियां बता रहे हैं ना, ये दीन के वजह से नहीं बता रहे बल्कि उन दीनी बातों का, उन रिश्तों का फायदा उठाकर अपने आप को बचाना चाह रहे हैं, वरना ये कोई अपने इस्लाम में मुखलिस नहीं है। उनके कहने का मतलब ये निकलता था जो शमल बिन ने कहा, जिन जौशन ने कहा कि इन याबुदो अला हर्फ, इन उन्होंने तो जब उसने ये बात कही तो हबीब बिन मुताहिर नाम के एक शख्स थे उनको गुस्सा आया, उन्होंने कहा वल्लाह या शमल इन्नका लताबुदुल्लाह अला सबईन हर्फ, तुम हजरत हुसैन को ये कह रहे हो कि ये एक हर्फ पर यानी एक किनारे पर खड़े होकर बात कर रहे हैं, यानी इब्नुल वक्त हैं, फायदा है तो कुरान हदीस का नाम लिया और अगर फायदा नहीं है तो फिर अपनी मर्जी से काम किया। तुम ये बात हजरत हुसैन के बारे में कह रहे हो, तुम तो 70 हर्फ पे अल्लाह की इबादत करते हो, यानी हर्फ का मतलब वो नहीं अली बात आसा, यानी तुम तो 70 दफे अपनी जबान अपना इरादा बदलते हो, जब फायदा होता है तो इस्लाम का नाम लिया, नहीं फायदा है तो अपनी मनमानी की। उसके बाद हजरत हुसैन ने फौज से कहा ए लोगो मुझे छोड़ दो, मैं किस जमीन में किसी महफूज जगह चला जाऊंगा। उन तो उसके ऊपर वो जो सामने सब लोग थे दुश्मन थे उसकी उमर बिन साद के साथ में आए हुए फौजी, उन्होंने कहा वमा यमनाओ का अंतंजिल आला हुक्म बनी अम्मे, अगर ऐसे ही है तो जो तुम्हारे चचा की औलाद है बनू हाशिम, हजरत हुसैन का कबीला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कबीला बनू हाशिम, और हजरत मुआविया वगैरह उनका कबीला बनू बनू क्या कहते हैं बनू उमैया, तो बनू हाशिम और बनू उमैया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से भी पहले से जो है आपस में रिश्तेदारियां थी, एक दूसरे के रिश्तेदार थे और आमतौर पर चचा वगैरह के आपस के बेटे थे, तो इसलिए उस फौज के कुछ लोगों ने इशारा किया कि भाई ये तुम्हारे चचा की औलाद है यानी बनू उमैया तुम्हारे रिश्तेदार हैं, अगर उनमें का कोई फर्द जो है हाकिम बन गया है, खलीफा बन गया, तो तुम्हें क्या परेशानी है कि तुम उसको अपना हाकिम मान लो, ये उन्होंने कहा। तो हजरत हुसैन ने जवाब दिया माद अल्लाह, अल्लाह ही माफ़ करे, इन उस्तु बिरब्बी व रब्बिकुम मिन कुल्ली मुतकब्बिरिन ला युमिनु बियौमिल हिसाब,
ये आयत पढ़ी, कुरान मजीद की आयत है कि मैं जो है, जो मेरा रब है और तुम्हारा भी रब है, मैं उसकी पना चाहता हूँ हर उस तकबर करने वाले शख्स से कि जिसका आखिरत पर ईमान नहीं है। फिर आप घोड़े से उतर गए और ये फरमाया, ये बताओ कि मुझे क्यों कत्ल कर रहे हो? क्या मैंने तुम्हें से किसी का कत्ल किया है तो उसके जवाब में तुम मुझे कत्ल करना चाहते हो? या मैंने तुम्हारा पैसा खा लिया है इसलिए तुम मुझे मार डालना चाहते हो? या मैंने किसी को जख्म पहुंचाया, तकलीफ पहुंचाई है तो तुम उसके बदले में मुझे भी जख्म पहुंचाना चाहते हो? सब खामोश। फिर आपने उन लोगों के नाम लेना शुरू किया जिन्होंने वो खतूत लिखे थे कि आप आइए और तैयार फौज मिलेगी, हम आपको अपना इमाम बनाएंगे। तो उन सबों ने, जो वहाँ उनकी अक्सरियत मौजूद थी, उन्होंने कहा नहीं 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 नहीं, हमने ऐसा कुछ नहीं लिखा। आपने फरमाया सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ताज्जुब के साथ कि कमाल है। और ये फरमाया वल्लाही लकद फालतुम, तुम जानते हो कि हाँ तुमने ये सारे खतूत हमको लिखे हैं। फिर उसके बाद फरमाया इदा करी तुमोनी फदाओनी, अगर तुम अब मुझे नापसंद करते हो मुझे छोड़ दो, अंसरी फान को, मैं यहाँ से चला जाऊंगा। इस पर जो है वो एक शख्स बोला, फिर एक शख्स बोला कि उसने कहा कि अला तंजिल अला हुक्म बनी अम्मिक, तुम अपने चचाजाद बेटे को, चचाजाद भाई को खलीफा क्यों नहीं मान लेते हो? फैनम लई उदुक, ये तुम्हें कोई तकलीफ नहीं देंगे। तो ये उसने कहा, ये भी कहा वला तारा मिनहुम इल्ला मा तुहिब, अगर तुम उनको अपना खलीफा मान लोगे तो तुमको वो तकलीफ नहीं देंगे बल्कि वो ऐसे तुम्हारे साथ ऐसे रहेंगे कि तुम खुश हो जाओगे। हजरत हुसैन बोले ये वो शख्स था कि इसी के भाई ने हजरत मुस्लिम बिन अकील को जब वो कूफा पहुंच गए थे तो कत्ल किया था। तो उन्होंने कहा अंताखु अखी, तुम तो अपने भाई के भाई हो ना, अतुरीद अंतफलुबा का बनो हाशिम अक्सम दम मुस्लिम बिन अकील। उससे कहा हजरत हुसैन ने, क्या तुम ये चाहते हो कि पहले ही तुमने हजरत मुस्लिम बिन अकील को जो है वो कबूल कत्ल किया है और उनका जो खून है तुम्हारी गर्दन पे है, तो अब तुम मुझे मार के दो खून रखना चाहते हो कि बनू हाशिम तुमसे दो दो खून का जो है मुतालबा करें? और उन्होंने कहा कि मैं तो बखुदा मैं जो है किसी दलील के हाथ में अपना हाथ नहीं दूंगा और मैं कोई गुलाम नहीं हूँ कि मैं किसी के भी हाथ में अपना हाथ दे कर उसको मार लूँ। इस पर हर बिन यजीद उस वक्त आगे बढ़े, उन्होंने कहा, और उस वक्त वो बदल चुके थे, उन्होंने कहा कि देखिए अगर मुझे मालूम होता कि ये दुश्मन आपको मारने ही पर तुले में है ना, मैं आपको हरगिज नहीं रोकता बल्कि मैं आपको यजीद के पास लेकर जाता। उसके बाद फिर वो हजरत हुसैन के साथियों के सामने खड़े हुए और उमर बिन साद से कहा, तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के बेटे की बात क्यों नहीं मान रहे हो? या तो तीनों में से किसी एक बात को मान लो, तो ये कर लो। उसके बाद फिर हजरत हुसैन की तरफ जुहैर बिन अलकैन, ये वो आगे बढ़े और कूफा की फौज को बहुत समझाया कि सोच लो तुम क्या करने जा रहे हो, मगर सब इसी बात पड़े हुए थे, या तो बैत होगी वरना जंग होगी और सबको मार डालेंगे। उन्होंने जो है उन्होंने तो ये भी आपसे कहा कि उन्होंने ये भी कहा फौज से, हमारे हजरत जुहैर बिन अलकैन ने, हजरत हुसैन को जाने दो, मुझे यकीन है यजीद उनके कत्ल के बगैर भी आपसे राजी हो जाएगा आप सबों से। मगर उमर बिन साद ने और शमर बिन जौशन ने बिल्कुल वो राजी दिए और नतीजा ये है कि नहीं, उनका नहीं, हमको जंग करना है। अचानक उसके बाद हर बिन यजीद हजरत हुसैन के मुजाहिदों के साथ खड़े हो गए और उमर बिन साद को लानत मलामत शुरू की और फिर कहा कि देखो ये हजरत हुसैन को कत्ल करने से बच जाओ। उसके जो साथी थे वो सब हैरत करने लगे, हाँ तुम तो हमारे साथ हो और अब तुम यहाँ आकर गद्दारी कर रहे हो। उन्होंने कहा, हर बिन यजीद ने कहा, मुझे अब जन्नत के मुकाबले में कोई चीज़ पसंद नहीं है, अगर कत्ल होना है मैं तैयार हूँ उसके लिए। उमर बिन साद ने कहा, देखो ये मामला मेरे हाथ में नहीं है, अगर मेरे हाथ में होता तो मैं हजरत हुसैन की बात मान लेता, मगर उबैदुल्ला बिन जियाद ने हर हाल में वो इनकार कर दिया। उसने बोला या उनसे बैत लेना है वरना उनको वहाँ ख़त्म करना है। उसके बाद उमर बिन साद ने, अब बात हो रही है 10 ज़िलहिज्जा की, सुबह से दोपहर का वक्त आ रहा है और इसी में गुफ्तगू में टाइम जा रहा है। उसके बाद उमर बिन साद ने आस्तीन चढ़ाए और जंग शुरू करने के लिए सबसे पहले एक तीर फेंका और बोला देखो अब मैंने जंग शुरू कर दी। जब कमांडर ने तीर फेंक दिया
और ये इशारा हो गया कि बस अब जंग ही करना है, तो लड़ाई शुरू हो गई। कूफा में एक साहब रहते थे, उनका नाम था अब्दुल्ला बिन नमर बिन उलैम। ये जो है बनी उलैम से थे। जिस वक्त कूफा से यजीद की फौजें तैयारी कर रही थी तो वो कहने लगे, कौन? अब्दुल्ला बिन नुमैर। मैं हमेशा मुशरिकों से जंग करने में हमेशा आगे आगे रहा, मगर यहाँ तो जो जंग की तैयारी है वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे के खिलाफ है। इस वक्त अगर मुशरिकों से जिहाद के लिए जाना हो और दूसरी तरफ हजरत हुसैन की हिफाजत के लिए जाना हो तो मैं हजरत हुसैन के साथ जिहाद में जाने को तरजीह दूंगा और मुझे उम्मीद है कि मुझे इसमें ज्यादा सवाब मिलेगा। फिर वो अब्दुल्ला बिन नुमैर अपने घर में गए। घर में जाकर अपनी बी को सब सुनाया। वो इतनी नेक औरत थी, उसने कहा, तुम बिल्कुल हक पर हो, तुम बिल्कुल मत रुको, तुम जाओ हजरत हुसैन की हिफाजत करो, मुझे भी अपने साथ ले चलो। उस औरत ने क्या कहा? मुझे भी अपने साथ ले चलो। और फिर वो उसी पर निकल गए और रात के ख़त्म होने से पहले पहले हजरत हुसैन के पास पहुंच गए। सुबह से दोपहर तक लड़ाई हुई। दोनों तरफ से ऐसा हुआ कि पहले उस वक्त की जंगों का ये तरीका था कि जंग शुरू होने से पहले दोनों फौजों में से जो सबसे ज़्यादा बहादुर है एक या दो इस तरफ से निकलते तो फिर उनके उनके एतबार से भी एक या दो इधर से निकलते। उसमें भी मालूम है आपको, जब वो लड़ने के लिए निकलते थे बहादुर, सबसे बहादुर जो समझे जाते, तो मुकाबले में जो भी लड़ने के लिए आता वो भी दूसरे ग्रुप का जो सबसे बड़ा बहादुर है वो आता। मगर उसके साथ वो ये भी देखते थे कि जो शख्स भी हमसे लड़ने के लिए आ रहा है, क्या ऐसा है कि वो मामूली खानदान का है और बहुत बड़ा बहादुर है, तो उसके साथ लड़ने से इनकार करते थे। बोलते थे, नहीं, हम एक आम आदमी के हाथों कतल नहीं होना चाहते, हम मारना चाहते हैं तो अपनी टक्कर के आदमी को, कि जो हमारी तरह बहादुर भी हो और बड़े खानदान को। तो ये सारी बातें भी इस वक्त इस मनहूस वक्त में पेश आई। बहरहाल वो जब भी दो चार इस तरफ से निकले तो हजरत हुसैन के साथियों ने जो है बड़ी जबरदस्त जंग की और जितने भी ऐसे इक्का दुक्के आए बड़े बड़े उनको फौरन कत्ल करना शुरू कर दिया। यानी साफ नजर आ गया कि हजरत हुसैन के लोगों के सामने नहीं टिक सकते। तब तो ये इसने शमर बिन ज़िलजौशन ने कहा कि अगर ऐसा हुआ तो मुश्किल हो जाएगी। फिर उसके बाद एक साथ यलगार शुरू हो गई, दोनों तरफ से लोग कत्ल होने लगे। जोहर का वक्त आ गया। हजरत हुसैन ने अपने साथियों से कहा कि इन लोगों से बोलो अभी जोहर की नमाज रुक कर हम दोनों इत्मीनान से पढ़ते हैं फिर लड़ते हैं। फौजों ने इनकार कर दिया। जब फौजों ने इनकार कर दिया यजीद की, तो हजरत हुसैन ने उस जंग की हालत में जबकि जंग जारी है जोहर की नमाज सरातुल खौफ के तौर पर अदा किया। अगर कुरान मजीद में पांचवें पारे में आयते हैं कि अगर जंग भी हो रही हो तो तुमको उस हालत में नमाज पढ़ना है, और कैसे पढ़ना है उसका पूरा तरीका लिखा हुआ है। मेरे भाइयों, जिस अल्लाह ने मुसलमानों को जंग की हालत में भी नमाज छोड़ने से मना किया है, उस उम्मत का 100 में 99% जो है वो क्या करता है? कोई जंग की हालत नहीं है, खा पी के घर में सो रहे हैं, जाग रहे हैं, तिजारत कर रहे हैं, सड़कों पे घूम रहे हैं, अपने काम कर रहे हैं और पूरी बेगरती से नमाज भी छोड़ रहे हैं। तो बताइए कि जिस उम्मत को जंग में भी नमाज पढ़ने का हुक्म है, वो छोटी छोटी बातों को बहाना बनाकर ना बनाकर जानबूझकर जो है नमाजों को छोड़े, तो अल्लाह की मदद आएगी तो कैसे? तो जंग में जब नमाज पढ़ते हैं तो कैसे? इस तरह आप उस आयतों का तर्जुमा पढ़िए कि अल्लाह ने फरमाया कि दो ग्रुप बन जाए, एक ग्रुप इमाम के साथ नमाज पढ़े, और जंग की हालत में जब क्या सफर में भी हैं जंग में भी हैं, आपको चार रकात नहीं पढ़नी है, दो रकात पढ़नी है। तो दो ग्रुप बन जाएंगे, एक ग्रुप काफिरों से लड़ता रहेगा और दूसरा ग्रुप इमाम के साथ एक रकात पढ़ेगा, और जैसे ही दूसरा सजदा कर लेगा पहली रकात का, वो फौरन उसी हालत में फौरन जो है लड़ने की तरफ चला जाएगा, और धीरे धीरे जो दूसरा ग्रुप नमाज नहीं पढ़ा था वो वापिस आ जाएगा, और फिर वो जो है अपनी एक रकात पढ़ेगा और फिर वो वापिस जाएगा, और फिर पहला ग्रुप आएगा वो अपनी दूसरी रकात पढ़ेगा, और उसके बाद फिर जो दूसरा ग्रुप था फिर वो वापस आके अपनी पढ़ेगा, एक एक रकात करके ये दोनों पढ़ेंगे। इस तरह से तय हुआ और हजरत हुसैन ने उसी तरह नमाज पढ़ाई। क्या हुआ? ये हुआ कि हजरत मुस्लिम बिन अकील के लड़के अब्दुल्ला, उसके बाद औन, फिर मोहम्मद अब्दुल्ला बिन जाफर, ये हजरत जाफर के लड़के और मुख्तलिफ जो है आले बैत के और अहले बैत के ये फर्जंदान जो है जिनका खून नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के डायरेक्ट रिश्तों से जुड़ा हुआ था, एक के बाद एक
सब हजरत हुसैन के सामने आते और कहते कि हजरत जब तक हम जिंदा है ना आपके ऊपर कोई तलवार और कोई नेजा नहीं आने देंगे। और वो कत्ल होते चले गए, सबके सब शहीद हुए। यहाँ तक हुआ कि अब बाकी जो दीन का हिस्सा था उसमें हजरत हुसैन जो है अकेले रह गए, मगर उन सब को मार कर फिर किसी की हिम्मत नहीं हुई कि हजरत हुसैन पर हमला करे। हर शख्स ये सोच रहा था हजरत हुसैन पर तलवार कौन चलाए, नेजा कौन फेंके। सबको याद आ रहा कि अब तक जिनको मारा है वो भी जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार थे, मगर हजरत हुसैन की बात ही अलग है। तो जब ये कैफियत हुई तो हजरत हुसैन थक कर औरतों के लिए जो खैमा लगा था वहां जाके बैठ गए। वहां बैठ गए तो उनकी बहन हजरत जैनब ने उनके सबसे छोटे बेटे अब्दुल्ला को वो लाए, लाकर उनको गोद में दिया। वो शायद होंगे 1.5-2 साल के। और हजरत हुसैन ने अपने छोटे बेटे को बोसा दिया और फिर वापिस करना चाहा, मगर उतनी ही देर में बनु असद के एक आदमी जिसको इब्न मौकिरी नार कहा जाता था, उसका नाम ही ऐसा है कि आग जलाने वाले का बेटा, उसका उसको लोग ऐसा बोलते थे, उसने वहां से ऐसा तीर फेंका जानबूझकर सीधे उस मासूम बच्चे पर कि गोद में बाप का 1.5-2 साल का बच्चा, उसको तीर लगा और जो है वही वो जख्मी हो गया और खत्म हो गया। उसके बाद फिर सब ने हजरत हुसैन को घेर लिया, मगर फिर भी कोई हमला नहीं कर रहा था। तब शमर बिन ज़िलजौशन ने लोगों को भड़काने के लिए कहा इसको मार डालो। एक दूसरा शख्स था अबुल जुनूब, उसे बोला तुम खुद ही आगे बढ़कर हजरत हुसैन को क्यों कत्ल नहीं करते। उन दोनों की आपस में बहस से तकरार हुई तो शमर वहां से हट गया, देखिए उसकी चालाकी, वो हट गया। फिर दूसरे फौजी को लाया, उन सबों ने पहले हजरत हुसैन के बेटे को कत्ल किया, फिर हजरत हुसैन को घेर लिया और हजरत हुसैन फिर सब तरफ घिरे हुए हैं। जब मैं ये आपसे कह रहा हूँ तो बार बार मेरी आंखों के सामने उन मुसलमानों का मंजर आ रहा है जिनको मुख्तलिफ हिंदुओं ने किसी सहरा में दरख्त के पास किसी अकेली जगह पर पाकर जो है उसको हिंदुस्तान में मार डाला है, जला डाला है, उसको मारा है, इतना मारा है कि वो मर गया। उस कैफियत को जो आप अखबार में पढ़ रहे हैं मेरे भाइयों, बड़ी दिलखराज बात है कि ऐसी कैफियत हजरत हुसैन की हुई है कि सबको ख़त्म करने के बाद सब तरफ जो है 200-400 लोग नहीं है, 4,000 की फौज है जिसने अब एक अकेले शख्स को घेर लिया है। हजरत उमर आए दाएं बाएं सब तरफ तलवार इधर उधर घुमा रहे हैं, लेकिन आप बताइए कि एक अकेले शख्स का कैसे मुकाबला होगा इतने सारे लोगों के साथ। तो लेकिन फिर भी सब क्या कर रहे हैं, दूर फासले पर खड़े हुए हैं तो किसी को मारने की हिम्मत नहीं हो रही। इतने में क्या हुआ कि ज़रा बिन शरीक तमीमी नाम के इस बदबख्त ने फौरन हजरत हुसैन के बाएं कंधे पर तलवार से वार किया और गर्दन शरीफ पर भी वार किया, तो क्या हुआ हजरत गिर पड़े जाहिर है। और जैसे गिर गए तो एक दूसरा आदमी था सिनान बिन अबू अम्र बिन अनस नखई, इस बदबख्त ने नेजा फेंका, हजरत हुसैन जमीन पर गिर गए और फिर घोड़े से उतरे और उसके बाद उसने हजरत के सर को जो है वो सर से को हजरत हुसैन के सर को तलवार से अलग कर दिया। और खौली बिन यजीद नाम का आदमी पास में खड़ा था, सर काट के दे दिया। ये बाद लोग कहते हैं कि ये वाकया जो पेश आया कत्ल करने का, सर काटने का, वो शमर बिन ज़िलजौशन ने किया है। बात कहते हैं कि एक कबीले के दूसरे कबीले के फर्द ने किया, बात कहते हैं उमर बिन साद ने किया, वल्लाह आलम। बहरहाल हजरत हुसैन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हु नबी के नवासे इतनी सारी मुसीबतों को उठाकर और 10 ज़िलहिज्जा में आप जो है वो शहीद हो गए। और शहीद ही नहीं हुए, अरबी में कहते हैं लफ्ज़ मुसला, यानी मरने के बाद लाश के की हयात को बिगाड़ देना, उनका सर काटा गया। लाश कत्ल होने के बाद में हजरत हुसैन के जिस्म को देखा गया, उस पर तलवार के 33 वार थे और नेजे फेंक फेंक के जो मारा गया था तो 34 वार थे। उसके बाद क्या हुआ, उनके एक बेटे जिंदा रह गए थे, हजरत अली बिन हुसैन, हजरत हुसैन के बेटे हजरत अली जो उस वक्त तकरीबन 12-14 साल के थे। असल में वो बहुत बीमार थे, बहुत कमज़ोर थे, इसलिए वो जंग में शरीक नहीं हुए।
अल्लाह ताला को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो नस्ल को बचाना था तो वो नहीं जा सके, मगर शमर बिन जिलजौसन ने जैसे ही देखा उनको भी कत्ल करना चाहा, तो उसी के ग्रुप के एक आदमी हुमैद बिन मुस्लिम ने मना किया। उसके बाद फौरन उमर बिन साद जल्दी से पास में आया, उसने बोला कोई और शख्स औरतों के खेमे की तरफ नहीं जाएगा और इस बच्चे को भी कोई कत्ल नहीं करेगा। तो मेरे भाई भैया, ये है पूरी दास्तान जो आज मैंने चाहा कि किसी तरह ख़त्म हो जाए। बड़ी दर्दनाक है मेरे भाइयों, और यानी एक वक्त में उम्मत ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के 17 अफराद को एक साथ कत्ल किया है, और अगर अल्लाह ताला हजरत अली बिन हुसैन को ज़िंदा ना रखता तो ये समझ लीजिए कि हज़रत हुसैन की ज़ात अक़दस से जो सिलसिला चला, जो बाद में हुसैनी कहलाया, वो दुनिया में ना होता। क्योंकि आपको पता है कि नसब तो मर्दों से चलता है, और सिर्फ हज़रत हसन की औलाद से फिर सादात बाकी रहते। बहरहाल सर को काटा गया, मुल्क शाम लाया गया, यजीद के सामने रखा गया। कहते हैं कि यजीद ने जब देखा तो उसने कहा कि वल्लाह मैं कत्ल के बगैर भी राजी था, मगर लोगों ने जल्दी की। अगर पूरे वाक़यात पर गौर करें तो सब इसके ज़िम्मेदार हैं। मसलन यजीद ने कत्ल नहीं किया तो उसका काम था कि वो ये हुक्म भेज देता कि हर हाल में कत्ल ना किया जाए, ज़िंदा सही सलामत लाया जाए, ये मुमकिन था। लेकिन उसने ये हुक्म नहीं दिया, और उमर बिन साद, शमर बिन जिलजौशन ने जो है बदमाशी जो की, जो बदबख्ती की, अल्लाह के यहाँ जो अदाब है वो तो होगा बिलाशुबा। और इतने सारे आले बैत को जिन्होंने कत्ल किया, आप सोचिए कि आखिरत में उनके साथ क्या सलूक होगा। मेरे भाइयों, बड़ी दर्दनाक दास्तान है, इसमें हमारे लिए बड़ी बड़ी इबरतें छुपी हुई हैं। वो ये, अगर तकदीर में कुछ लिखा है तो पूरा होकर रहेगा, नेक से नेक आदमी के साथ और बद से बद के साथ। हम लोग तो छोटी छोटी बात अगर तकदीर में पेश आती है तो अल्लाह से शिकायतें करने लगते हैं। और इधर हजरत हुसैन रजी अल्लाह का हाल था, उनके साथ जितने लोग शरीक थे अपनी आंखों से अपनी मौत को देख रहे थे, मगर कोई भी वहां से नहीं हटा। और यहाँ पर यह बहस मत कीजिए कि कौन हक पर था कौन नहीं था। हजरत हुसैन बिन अली रजी अल्लाह अन्हु जो है खिलाफत के सबसे ज्यादा हकदार थे, और तमाम उलमा का इस बात पर इत्तेफाक है कि अगर आपका हक छीना जा रहा हो तो आपको अपने उस सियासी हक को लेने के लिए लड़ने की इजाजत है। इस लिहाज से हजरत हुसैन आगे बढ़े, और बाद उलमा कहते हैं कि यह उनकी इज्तिहादी गलती थी, और उम्मत ने जब किसी को जो है अपना खलीफा चुन लिया है तो हदीसों की रोशनी में वो मान लेते। लेकिन अगर उन्होंने यजीद को नहीं माना है तो उम्मत ने भी कोई अच्छा सलूक नहीं किया, उनको यह हक नहीं दिया था किसी ने कि वो उनकी जान ले लें, वो उनको जिंदा सही सलामत रखे और जो है यजीद तक पहुंचाते, बाद में अल्लाह को क्या मंजूर होता होता। मगर अल्लाह को इसी तरह मंजूर था कि सारे वाक़यात पेश आए, ज़माने ने देखा क्या हुआ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रुख्सत हुए। और ये सारे वाक़यात लिखने के बाद फिर अल्लामा इब्ने कसीर ने अखीर में लिखा है कि उसके बाद फिर शियों ने उसको एक मातम का जरिया बना दिया, और हर साल उसको वो इस तरह से रोते धोते और मातम करते हैं, जो कुछ करते हैं, बहुत सारी बातों को बढ़ा दिया है जो शरीयत में जायज़ नहीं है। उन्होंने फिर ये भी जो है कंपैरिजन किया कि अगर अल्लाह के रास्ते में किसी को कत्ल किया गया था तो हज़रत हुसैन के कत्ल से बड़ी बात थी खुद हज़रत अली का कत्ल होना, और उनसे बड़ी बात थी हज़रत उस्मान का कत्ल होना, उनसे बड़ी बात थी हज़रत उमर का शहीद होना। हज़रत अल्लामा इब्ने कसीर ने ये अल्फाज लिखे हैं। तो इसलिए होना ये चाहिए था कि शिया हजरात जो है मातम ना करते और उसकी वो रस्में ना अदा करते जो हो रही हैं। मगर मेरे भाइयों, मैंने सोचा कि अगर ये गलत है लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत हुसैन के वाक़े को इस तरह से बेमिसाल बना दिया कि रहती दुनिया तक शियों की एक जमात पैदा कर दी जो हर साल उनके वाक़े पर रोती है। हम लोग सुन्नी हैं, हमको भी रोना आना चाहिए, अफसोस होना चाहिए। यह अफसोस खाली 10 मुहर्रम का ना हो बल्कि ज़िंदगी भर का हो, और उसमें हमें बार बार एहसास हो कि देखो अगर अल्लाह के नबियों को कत्ल किया गया, नबियों को,
تو آسمان سے عذاب نہیں آیا, زمین نہیں پھٹی, اور جو لوگ نبیوں کو قتل کر رہے تھے ان کو, ان کا کچھ بھی نہیں بگڑا, وہ نبیوں کو قتل کر کے بھی زندہ رہے. عذاب جو آنا تھا وہ بعد میں آیا, اور جو جو بھی عذاب ہوگا آخرت میں. اور پھر آپ سوچئے کہ جو مصیبت حضرت عمر پر آئی, پھر حضرت عثمان, پھر حضرت علی, اس کے بعد حضرت حسین, تمام خاندان کے افراد کے ساتھ ان حضرات پر بھی یہ جو مصیبتیں آئی ہیں, تو اس کے بعد میں پھر نعوذ باللہ ہم پر جو بھی مصیبت آتی ہے وہ چھوٹی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم کسی مصیبت کا انتظار کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے, ایو الناس اسأل اللہ العافیہ, اللہ تعالیٰ سے عافیت کو تلاش کرو. عافیت کا مطلب ہوتا ہے سیفٹی, اپنی حفاظت, چین, امن و امان. لیکن ایسا فرمایا اس کے بعد کہ اگر دشمن کا اس سے مقابلہ ہو جائے پھر پیچھے نہ ہٹو, یا تو جان لو یا پھر جان دو. اگر جان لو گے اور اللہ نے فتح دی تو غازی کہلاؤ گے, اور اگر تمہاری جان چلی گئی تو شہید کہلاؤ گے. یہ تھے سارے واقعات میرے بھائیوں. بہت دردناک بات ہے, اور سچی بات یہ ہے کہ دو آنسو گرانے میں غم نہیں ختم ہوگا, لیکن 24 گھنٹے ہے کہ جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا. اللہ جانتا ہے کوئی دن کوئی وقت خالی نہیں جا رہا. تصور میں, اپنے ایک تصور میں خالی ایک ایسا سین آ رہا ہے کہ 2-4 ہزار افراد ہیں, ان کے ہاتھوں میں تلوار ہے, نیزے ہیں, اور ان کے درمیان میں ایک اکیلا شخص ہے. اگر وہ معمولی شخص بھی ہوتا تو ایک اکیلے شخص کو 2-4 ہزار افراد مل کر ماریں, کون سی بہادری ہے, کون سی انسانیت ہے؟ اور پھر جبکہ ان کے درمیان میں جو بیچارہ پڑا ہوا ہے وہ نواسے رسول ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا ہے, اور ان کا پسینہ بھی بہ جائے تو امت گناہگار ہوگی. ان کا تو خون بہا بہایا گیا, ان کی لاش کی بے حرمتی کی گئی, ان کا سر کاٹ کے ادھر ادھر لایا گیا اور وہاں تک پہنچایا گیا. پھر ان کی عورتوں کی بڑی بے حرمتی ہوئی ہے, وہ ایک الگ داستان ہے اور میں جان بوجھ کر نہیں بیان کر رہا ہوں. بہرحال بہت ہی بہت خطرناک صورتحال تھی. عجیب بات یہ ہے کہ عمر بن سعد جس نے ایک طرف حضرت حسین کی جان ہی لے لی, اس کے فوراً بعد اس نے لوگوں کو سختی سے منع کیا کہ عورتوں کو دھکا نہ لگے, اور پھر ان کا اکرام کیا, ان کو اچھی جگہ پر رکھا, اور ان کا قلعہ پلا کے بڑے امن و امان سے ان کو یزید کے پاس لے کر گیا. اور یزید کے درمیان میں بھی جب یہ لوگ پہنچے تو بہت سارے واقعے لکھے ہوئے ہیں جو غیر ضروری ہیں, میں نہیں بتا رہا ہوں. تو اس میں بھی جو ہے پھر یزید نے اس کو اپنے محل میں اپنی بیویوں اور اپنے جو اس کے عورتیں وغیرہ تھیں ان کے پاس بھیج دیا, جہاں ان سب کا بڑا اکرام ہوا, عزت و احترام سے جو ہے پھر ان کو واپس بھیجا گیا. تو یہاں تک کہ ان کی, یعنی آپ سوچئے اگر ہماری ماں بیٹی بہو جو ہے 10-20 لوگوں کے سامنے پیش کی جائیں, ان کے چہرے ڈھکے ہوئے نہ ہوں, برقع نہ ہو, اور بیچاری اپنے بچوں کے ساتھ سمٹی ہوئی ہوں, ان کو بھی خطرہ ہے جان کا, عزت کے جانے کا, تو ہم پر کیا گزرے گی؟ تو وہ بیچاریاں جو حضرت زینب, حضرت علی کی ڈائریکٹ بیٹی, اور ان کے بچے اور ان کے قریبی رشتہ دار جن کی عزتوں کی قسم ہم کھا سکتے ہیں, ان سے زیادہ پاک صاف عورتیں دنیا میں نہیں تھی, ان کو سرعام لے جایا گیا اور پہنچایا گیا, دربار میں پیش کیا گیا, اور الٹی سیدھی نظروں نے ان کو دیکھا, اور کچھ باتیں نازیبہ کتابوں میں لکھی ہیں. مگر اس کے بعد یزید نے ان سب کو فوراً وہاں سے عزت کے ساتھ بھیج دیا, اور اس کے بعد یہاں پر میرے بھائی بات ختم ہو گئی. اللہ تعالیٰ ہمارے جد امجد حضرت حسین بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اور اس وقت دنیا میں جتنے بھی اہل بیت ہیں جو اپنے سید ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, جھوٹے ہیں یا سچے ہیں اللہ جانے, مگر امت کو توفیق دے کہ ان کی قدر کریں, ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھیں, ان کا حق ادا کریں, اور سیدوں کا بھی ذمہ داری ہو جاتی اپنے مقام کو پہچانیں, اسلام پر جمیں, اسلام کی دعوت دیں, اسلام کے لیے قربانی دیں. اور سید ہیں اس کا نام لے کر لوگوں سے پیسہ گھسیٹنا اور تحفے لینا اور مختلف چیزوں کا کرنا, یہ جو ہے انتہائی, یہ بڑی ہی خراب بات ہے, اور اسلام میں جائز نہیں ہے. اللہ تعالی ہم سب کو دین پر چلنے کی اور عافیت کے ساتھ میں رہنے کی, اور پھر جو ہے آخرت مرنے سے پہلے ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے, اور جنت میں ہمیں داخلہ عطا فرمائے.